ये जो आप देख रहे हैं वो मार्क्यू कंपनी का सबवूफर है जो साउंड बार के साथ में आता है। ऐसा उसका पैकेजिंग होता है। उसके ये पीछे इसका ये मार्क्यू का लोगो है, 120 वॉट लिखा है। ये पूरा साउंड बार है। साउंड बार तो मैं नहीं दिखा सकता, लेकिन ये मार्क्यू का 120 वॉट के साथ में आता है सबवूफर। तो मैं आज आपको उसको सबवूफर कैसा आता है उसका मैं खोल के दिखाने का कोशिश करूँगा। ऐसा उसका ये सबवूफर है, आप देख लें ऐसा आता है। उसको खोल के देखेंगे खुलता है या नहीं, मुझे पता नहीं है, मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ। बहुत छोटे स्क्रू दिए हुए हैं, पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा। अंदर कुछ है, बॉक्स के अंदर कुछ इंसुलेशन लगाया हुआ है, पीछे कैसे टाइट किया है मुझे कोई एक स्क्रू खोल के मैं कोशिश करूँगा। अगर खुल जाए तो मैं आपको दिखाऊँगा ये कैसा है। क्वालिटी तो अच्छा है। ये मैंने देखा ये वेबसाइट पर ऐसा मिलता है, ऐसा सबवूफर वेबसाइट पर मिलता है। मैंने 3-4 सबवूफर ऐसे देखे जो मिलते हैं। अभी देखते हैं उसको खोल के कैसा है, फिर उसको बजाने की ट्राई करेंगे। अगर बाहर निकलेगा तो 2-in-1 सिस्टम पर कैसा बजता है। अभी उसके ये स्क्रू मैंने निकाल दिए हैं। अभी उसको खोलने का कोशिश करूँगा। अगर खुल जाए तो अच्छी बात है, वरना गुड लक। चलो ये खुल गया है। देखो अंदर से ऐसा है, उसके अंदर ये ऐसा है। ये अंदर कुछ भी नहीं है, कोई इंसुलेशन, कोई उसका जो नेटवर्क कार्ड, ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसे सीधा साधा ये दिया हुआ है। और ये उसका रेगुलर स्पीकर है, उसके पीछे ओम्स या कुछ लिखा नहीं है। ऐसा उसका सबवूफर है ये, ऐसा ये उसके अंदर का सबवूफर है। उसका सोल्डरिंग निकाल के फिर उसको टेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि उसका जो पिन दिया है उसके साथ जो पिन ऐसा दिया है, जैसे डीसी सॉकेट में आता है ऐसा पिन दिया है जो सब साउंड बार के अंदर लगता है। इससे ऐसा लगता है कि जैसे इसके अंदर कोई सर्किट है, लेकिन कोई सर्किट नहीं है। रेगुलर पिन लगाएंगे तो अभी ये चलेगा, लेकिन कोई छेड़खानी नहीं करे इसलिए उन्होंने ये स्पेशल पिन लगाया है। लेकिन सबवूफर अच्छा है। अभी उसका डिसऑल्डरिंग करेंगे या कुछ करेंगे, फिर उसको सेपरेट बजाएंगे कैसा बजता है विदाउट ये बॉक्स के सिवा, बाद में कैसा बजता है इसका कुछ कोशिश करेंगे। कुछ अंदर कुछ भी नहीं है, अंदर कुछ भी नहीं है। MDF का बोर्ड लगा के ये पूरा बना दिया है। अभी ये वायर उसमें उन्होंने सोल्डर किए हैं, वरना मैं निकाल देता उसको। चलो उसका सोल्डर निकाल के देखते हैं। प्लस माइनस का साइन लगा दिया है, जिससे डिसऑल्डरिंग करेंगे तो भी पता चलेगा कौन सा वायर कहाँ पे लगाया हुआ है। इसलिए तो ये अभी सीधा करके भी आपको दिखा देते हैं। ऐसा है, देख लो ऐसा है, बहुत टाइट बनाया हुआ है। लेकिन मैंने ऐसा ऑर्डर किया है, दो मैंने ऑर्डर किया है। ऐसे आएंगे तो मैं उसका रिव्यू आपको करके दिखाऊंगा। अभी उसका डिसऑल्डरिंग करके देखते हैं। ये मार्क्यू का 120 वॉट का जो साउंड बार आता है उसका सबवूफर है। उसकी लेंथ कितनी है मैं देखता हूँ। उसकी लेंथ मेरे हिसाब से 6 इंच की लेंथ है, और स्पीकर का डायामीटर 6.5 इंच का है। तो मेरे पास जो मेरे वीडियो में जो 7 का जो मैंने सबवूफर खोल के आपको दिखाया था, बस वैसे ही साइज़ है, एग्जैक्टली वही साइज़। ऐसे कौन की साइज़
15 सेंटीमीटर है, 150 मिलीमीटर 15 सेंटीमीटर है, और पूरे वूफर की साइज़ करीबन 16 सेंटीमीटर होगी। ऐसे ऊपर ओम्स कितने वॉट है ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ, तो मैंने आपको ये दिखा दिया। डिसऑर्डरिंग कर दिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी। बस अभी आराम से उसको देख सकते हैं अंदर से कैसा है, वो सब आराम से देख सकते हैं। उतने रेगुलर स्पीकर के जैसा ही है, वो सब ऊपर के जैसा है, कोई मार्क नहीं है उसमें। अभी उसको रेगुलर स्पीकर के अंदर बजाएंगे, जो मेरे पास 2-in-1 का TDA 2030 का जो मैंने अभी कैबिनेट बनाया, जिसका मैं वीडियो रखने वाला हूँ, उसके वूफर के अंदर में लगाऊंगा और देखते हैं रियल में ये कैसा काम करता है। उसका डिप 12 इंच है, उसका हाइट 15 इंच है, और उसका वाइड 6.5 इंच है। ये इसका पूरा मेजरमेंट है। उसका हाइट 15 इंच है, उसका वाइड 6.5 इंच है, और डीप उसका 12 इंच डीप है। उसका जो हॉल है बीच में वो इनसाइड 7 इंच है, और उसका डायामीटर 1.5 इंच है। तो स्क्रीनशॉट लेके अगर सब ऊपर बनाना चाहे तो आप बना सकते हैं। उसके जो वायर है वो मैंने आगे के हॉल से वायर निकालेंगे, आगे जो हॉल है उसमें से, और उसको मैं 2-in-1 सिस्टम पर बजा के दिखाऊंगा कैसा बजता है। देखते हैं अभी उसको मैं फिट कर देता हूँ वापस। अभी उसका ओम्स चेक कर लेते हैं, कितने ओम्स का ये स्पीकर है। ये 4 ओम्स का स्पीकर है, ये देख लो। 4 ओम्स का ये वूफर है। अगर आप इसके लिए ख़रीदे 4 ओम्स का खरीदे, 4 ओम्स का है। गैसकेट ही नहीं है, देखो कोई गैसकेट नहीं है इसके ऊपर, ऐसे ही है। कौन लगा दिया है और 50 को लगा दिए हैं। ऐसा होता है, बहुत सारे पैसे कमाते हैं ऐसे करके। अंदर भी कुछ भी नहीं है। हम सब ऊपर बनाते हैं तो अंदर ये लगाते हैं, वो लगाते हैं, रुई लगाते हैं, बहुत सारी चीज़ अंदर लगाते हैं। अंदर नेटवर्क लगाते हैं मिड रेंज वूफर का, उसमें कुछ भी नहीं लगाया है, देख लो। फिर भी ख़रीदते हैं, मेड इन चाइना। ये नॉन कॉपीराइट म्यूज़िक है जो मैं हर एक वीडियो में बजाता हूँ। ये मेरा सिस्टम है 2.1 का, जो मैंने अभी बनाया, जिसका मैं वीडियो रखने वाला हूँ। TDA 2030 पर मैंने बनाया है, और उसमें ये 2 पायोनियर के ओरिजिनल 40 वॉट के स्पीकर लगाए हुए हैं, और ये अभी मार्क्यू का उसमें सब वूफर लगाया है, जो उसका ओरिजिनल वायर के साथ नहीं लगाया, मैंने दूसरा वायर लगा के आगे से ये वायर निकाल के एम्पलीफायर से लगाया है। अभी उसमें साउंड बजाते हैं कैसा बजता है। चलो चालू करते हैं, 1 2 और 3। Trust, yeah. No, I don't wanna waste what's left.
तो आपने ये देख लिया, बहुत अच्छा सुपर बजता है स्पीकर, उसका जो ऊपर अंदर डाला हुआ है, और इस क्लोजर के साथ भी बहुत अच्छा बजता है। तो अगर बनाना चाहे तो मैंने उसका मेजरमेंट दे दिया है। और ये स्पीकर तो मिलता है, मैंने देखा है 600 रुपीज़ में या 700 रुपीज़ में मिलता है। तो आप ये लगा के बना सकते हैं। और electron.com समथिंग, उसके ऊपर भी कुछ 300 रुपये में मिलता है, अगर चाहे तो बना सकते हैं। साउंड तो बहुत अच्छा बजाता है उसके ऊपर, बहुत अच्छा सुपर आवाज़ है, मज़ा आ गया थोड़ी देर के लिए। तो चलो, हो सके तो कुछ कमेंट करना। थैंक यू।